ये देखो। ओह वाओ। एग्जीबिशन वाले आइए। आ जाओ। बेटा हाथ में नहीं बिठा सकते, बहुत बड़ा होता है। ओह वाओ, ये काटता है। अबे चल दादू ये फ्लैग की जरूरत टीम है। पला हुआ है, नहीं उड़ता। ये तीन पहले रिवर वाले ये दोस्तों के साथ ये जो शो है उधर दोस्तों है क्या आइए बेटा। मैंने बेचने वाले एग्जीबिशन वाले ये एग्जीबिशन है। रेडी गोल्ड कितने का? ये 16,000। रेडी गोल्ड हाँ 16,000 जो पहले लाया था।
काट लेगा मोहम्मद, काट लेगा। मोहम्मद कहाँ है? देख लीजिए हमारा कार्ड है ऑनलाइन। इसके अलावा कहाँ पर है? इसमें सब मेंशन है हमारा। इसके अलावा आप यहाँ से भी मेंशन कर सकते हैं। लोकेशन कहाँ की है? लोकेशन इसमें सब मेंशन होगा। मेंशन तो सॉरी फ़ोन नंबर पर अच्छा अच्छा, तो व्हाट्सएप पे है। कार्ड लिए सर आपने? जी बेटा बताओ। मोहम्मद हाथ नहीं लगाइएगा, काट लेंगे। भैया